सभी का ब्लू फ्लेम आ रहा है ना। नमस्ते फ्रेंड्स, मैं अजय कुमार साहू आपको स्वागत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पर अजय टेक्निकल वर्ल्ड। फ्रेंड्स, मैं बहुत सारी वीडियो अपलोड कर चुका हूँ और बहुत सारे कमेंट भी मेरे को आ रहा है कि सर आप जो वीडियो बनाते हैं उसमें वॉइस दे के बनाइए, आप कुछ जो वीडियो डालते हैं उसमें कुछ हम समझ नहीं पा रहे हैं। हम भी कोशिश करेंगे आज एक लैपटॉप रिपेयर करके आपको वॉइस के साथ वीडियो डालेंगे। कुछ उसमें वॉइस में कुछ इशू होगा तो थोड़ा एडजस्ट कर देना। नेक्स्ट टाइम जो भी होगा थोड़ा करेक्शन करके हम अच्छे जितने भी अच्छा होगा वीडियो हम बनाएंगे। और ये हमारा जो टेक्नीशियन है सिद्धार्थ कुमार, वो मेरा बहुत दिन वो मेरे साथ वो काम कर रहे हैं। अच्छा टेक्नीशियन है, सबसे मेरा पुराना टेक्नीशियन। आज जो लैपटॉप का हम वीडियो बनाएंगे उसमें वो खोल के कैसे रिपेयर करना है, क्या क्या इशू है वो सब आपको बताएंगे। और उसमें जो लैपटॉप अभी आया है हमारे पास सर्विस सेंटर के, उसमें जो मेन फॉल्ट है कस्टमर का कहना है कि जब भी वो लैपटॉप में जब भी स्विच ऑन कर रहे हैं उसमें ब्लास्ट हो रहा है। मतलब लैपटॉप के अंदर बहुत ज़ोर से आवाज़ जैसा फटाक जैसा आवाज़ हो रहा है, वो डर जाते हैं, कभी भी वो ब्लास्ट हो जाता है, ऐसा ही कस्टमर का कहना है। और मैं भी कस्टमर से बोला था आप ले आइए, उसको हम यहाँ से खोल के देखेंगे क्या फॉल्ट है और क्यों हो रहा है, वो सब हम उसको रिपेयर करने के बाद कस्टमर को डिलीवरी करेंगे। अभी हमारे पास देखिए ये है लैपटॉप, ये प्रेस्टीज का सबब मॉडल लैपटॉप है। ये जो आवाज़ कर रहा था अंदर से उसको मैं अभी सिलेंडर के साथ कनेक्ट कर दिया हूँ। और देखिए उसको थोड़ा चेक करके हम अब चेक करेंगे कैसे क्या आवाज़ कर रहा है, क्यों हो रहा है, वो सब खोल के अभी हम देखेंगे। चलिए खोल के देखते हैं। स्पार्क कर रहा है लेकिन ऑन नहीं हो रहा है। हाँ, नहीं आ रहे। जब ऑफ कर देंगे 2-4 मिनट के बाद जब हम स्विच पर हाथ रखेंगे तो ऑटोमेटिक ब्लास्ट का आवाज़ आता है। कस्टमर का कहना यही है कि जब बंद करके रखेंगे वो 5 मिनट बाद ही ब्लास्ट का आवाज़ आता है। ठीक है, ग्लास को हम खोल के अभी अंदर क्या प्रॉब्लम है देखेंगे। निकल हाँ, टाँकी में बंद कर दे दिया। नॉब को आराम से ऊपर उठाएंगे। ड्रिप ट्रे का स्क्रू है, बर्नर बेस में फिट हुआ है, वो चारों स्क्रू को हम निकालेंगे। ग्लास का सामान है ना, उसमें थोड़ा ध्यान से काम करना है, हड़बड़ी नहीं है, आराम से खोलना है। चारों का ड्रिप ट्रे का जो स्क्रू है सभी का वो निकालने के बाद ही ड्रिप ट्रे निकल। पहले ये सब स्क्रू निकालना होगा, निकालने के बाद ही ट्रे को ओपन करेंगे और रबर जो है उसको भी निकालेंगे।
वो सब निकलने के बाद ही ग्लास को हम ओपन करेंगे। हो गया। अभी जो रबर है, नॉब का रबर, देखिए आराम से उठाना है। हाँ, टंकी में बंद किया हूँ। ग्लास का गैस्केट, ये है स्पार्क जनरेटर, देखिए। और ये जो है बैटरी का बॉक्स, ये चारों का जो है बेस, बर्नर का बेस है। जनरेटर जो स्पार्क जनरेटर का वायर वो सब कनेक्ट हुआ है नॉब में। स्विच के जब प्रेस करेंगे उसके बाद ही स्पार्क जनरेटर काम करेगा। इसका जो मेन इशू था, कस्टमर का कंप्लेंट जो था, वो बोल रहे थे कि जब हम खाना बनाने के बाद जब गैस स्टोव ऑफ कर देते हैं, फिर जब 20 मिनट या 15 मिनट के बाद हम जब गैस को ऑन करते हैं, उसी समय एक साउंड आता है, ब्लास्ट होता है, जैसा एक साउंड आता है ज़ोर से। वो उनका वही प्रॉब्लम था। अभी हम उसको जो निकाल के चेक कर, जब निकाल दिया तो ग्लास को ब्लास्ट क्यों होता है, हमारा जो टेक्नीशियन है वो अभी बताएंगे क्यों ब्लास्ट होता है, और जो ब्लास्ट का जो मेन रीज़न क्या है वो आपको दिखाएंगे, क्यों ब्लास्ट होता है और किसकी वजह से ब्लास्ट होता है। कहीं से गैस लीक हो जाता है उसकी वजह से, और कुछ स्पार्क जनरेटर या केबल स्विच कुछ जो स्पेयर उनका कारण से होता है। वो सीधा क्यों ब्लास्ट होता है, मुझे बताइए। देखिए, इसका जो ब्लास्टिंग का मेन रीज़न होता है, जब भी हम इस गैस हॉटटॉप को गैस लगा के खाना पकाते हैं, पहली बार जब इसको आग लगा खाना पकाते हैं, तो खाना पकाने के बाद जब भी हम बंद कर देते हैं, टाँकी से बंद करिए चाहे यहाँ से भी बंद करिए, जितना टाइम भी खाना पका रहे हैं, यहाँ से किसी के मेन रीजन है लीकेज, गैस लीकेज। ये कनेक्शन से हो सकता है, ये कनेक्शन से हो सकता है, ये कनेक्शन, कहीं पे भी लीकेज का थोड़ा सा इशू हो रहा है। आपका कहने का मतलब है जो कनेक्टिंग पाइप है, वो कनेक्टिंग पाइप कहाँ से लीक हो जाता है, हाँ। वो थोड़ा पता नहीं चलता, मतलब बहुत धीमा धीमा बहुत थोड़ा थोड़ा आता है। वो पता नहीं, ऐसा भी पता नहीं चलेगा। वो क्या होता है, ऊपर ब्लास्ट रह गया, नीचे से बेस रह गया, उसको अंदर गैस दे जाता है, हम गैस निकलने का यहाँ पर रास्ता भी नहीं है, इसलिए पता नहीं चलता है। जब भी हम दोबारा गैस स्टोव को ऑन करते हैं तो अंदर से ब्लास्ट आता है। हाँ, मैं बोलता हूँ अभी, जो गैस अंदर से लीक होकर स्टोर हो जाता है, यहाँ से देखिए ये जो है एक टेप, मतलब ये रबर का टेप लगाए सील हो के, एयर भी अंदर से या बाहर से एयर नहीं जाएगा। वो कांच के नीचे से वो चारों तरफ से सील है, मतलब जो भी अंदर से गैस लीक होगा वो अंदर ही रहेगा स्टोर होके। जब भी कस्टमर आके वो स्विच को ऑन टच करेंगे तो अंदर से जो भी गैस स्टोर होके पहले रखा है वो पहले आग लग जाएगा, मतलब जो आग लग जाएगा वो उसके वजह से ही साउंड आता है। वही तो मेन, आप तो सही है। ये जो निकाल दीजिए, जो बर्नर बेस वो सब निकाल दीजिए, उसको हम अभी चेक करेंगे कहाँ से लीक हो रहा है, क्यों हो रहा है, और अभी हम चेक करेंगे। कैसे चेक करना है वो हमको अभी सीधा दिखाएंगे। शैम्पू और पानी दोनों को मिक्स करके चेक करेंगे, शैम्पू लगाएंगे। उससे पहले मेन जब चेक करेंगे उससे पहले बैटरी को निकालेंगे। बैटरी को निकालने के बाद ही स्विच चेक करेंगे। गैस तो फ्लो होगा ना, तो बैटरी नहीं निकालेंगे तो कुछ भी हो सकता है, मतलब गैस
ऑन करेंगे तो स्पार्क हो जाएगा, गैस लीक होके हाँ कुछ भी इंसिडेंट हो जाएगा। उससे पहले बैटरी को डिस्कनेक्ट करेंगे, बैटरी निकालने, बैटरी को खोल लिया। अभी हम इसको कैसे चेक करेंगे? ये रीजन होता है, आप लोग अब क्या करते हैं, वहाँ से गैस को ऑन कर दिया और यहाँ से सब लगा दिया, लेकिन ये वाला सब बंद है, नॉब सब बंद है। आप क्या करते हैं, रेगुलेटर से गैस को ऑन कर दिया, सोचा, और यहाँ से रेल पाइप में एक पॉइंट में भी गैस लीकेज हो रहा है। सभी जगह पर आप जो शैम्पू का जो होता है बबल्स होता है, शैम्पू को पानी में मिलाने के बाद जो बबल्स निकलता है वो बबल्स को यहाँ पर डालते हैं ताकि ये पता चल सके। लेकिन ये क्या होता है, ये नॉर्मली पाइप के ऊपर डालने से हो जाता है, ये रेल पाइप में हो जाएगा, लेकिन ये वाला जंक्शन में कैसे आएगा? इसमें पता करने के लिए हमको क्या करना है, वहाँ से तो रेगुलेटर से ऑन करेंगे। दूसरा बात क्या है ना, इसको भी हम ऑन करेंगे, इसको भी हाई फ्लेम पर रखेंगे ऑन करके, तभी गैस यहाँ से फ्लो होगा, तभी हमको पता चल जाएगा कि यहाँ से लीकेज हो रहा है या यहाँ से लीकेज हो रहा है। अगर यहाँ से लीकेज हो रहा है तो वो भी पता चल जाएगा, यहाँ से हो रहा है तो वो भी पता चल जाएगा। इसीलिए वहाँ से भी ऑन करना है। हाँ मैं बोलता हूँ मेन क्या है, जब पाइप को सिलेंडर से लगा के गैस फ्लो करेंगे, फ्लो करने से क्या होता है, यहाँ से गैस पाइप कनेक्ट हो गया, रेल पाइप में गैस आया, वो रेल पाइप में स्टोर होकर रुका। जब तक ये नोजल को हम जो नॉब को हम घूमेंगे नहीं, मतलब ऑन नहीं करेंगे, वो जो पाइप का जो अंदर जो गैस है वो यहाँ से यहाँ तक नहीं आएगा। मतलब यहाँ से लीक है क्या, यहाँ से लीक है, हमको कैसे पता चलेगा? उसको ऑन करने के बाद ही पता चलेगा ना। हाँ वही बात। अभी चेक करके शैम्पू लगा के थोड़ा चेक करिए। हाँ ऑन कर दिया। एक एक करके चेक कीजिए, एक सबको ऑफ कर दीजिए, पहले एक ही चेक करके उसके बाद दूसरा। इससे पीछे वाला यहाँ भी लगाइए। हाँ एक तो चेक किया नहीं हुआ, दूसरे को चेक कर। इसी में नीचे जा रहा है थोड़ा थोड़ा। हाँ और एक बार, और पीछे से आगे से दोनों की तरफ। हाँ वही अभी देखो ये पीछे से ही लीकेज हो रहा है, पीछे हो रहा है, आगे से भी हो रहा है। हाँ आगे भी हो रहा है, आगे बबल्स तुरंत गायब हो जाता है। हाँ वो बस वही। हाँ ये बीच वाला जो है उसके जो पाइप कनेक्टिंग पाइप है उससे लीक हो रहा है। अच्छा अभी तीसरा वाला, उसको बंद करके तीसरा वाला चेक करो। और मारो पीछे थोड़ा अच्छे से लगाया, और थोड़ा लगाओ। ये नहीं है, मैं तो ये जेट को बंद करके रखा हूँ। यहाँ से भी थोड़ा चेक करो,
ये जो पीछे जेट के पीछे जो बेस बर्नर में जो फिट हुआ है उसमें थोड़ा चेक करो। सही है, ये सही है, तीसरा वाला भी सही है। अभी उसको बंद करो। हाँ ये तो लास्ट है। ऑन करो, ऑन करो। देखिए देखिए यहाँ से जोर से हो रहा है, देखिए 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 कितना जोर से हो रहा है। देखिए हाँ हाँ हाँ, ये वाला तो थोड़ा थोड़ा हो रहा था, ये देखिए जोर से हो रहा है। हाँ देखिए देखिए कैसा है। बस यही देखना था। देखिए ये मैं खोल देता हूँ तो ये थोड़ा ये मेन पॉइंट है। अभी देखिए जब हम जो ये वाला जो नॉट होता है यहाँ पर हाँ हाँ वो स्लीप हो गया। देखिए यहाँ बंद कर देंगे तो बिल्कुल भी नहीं होगा। अब देखिए निकालते हैं फिर से, अभी देखिए। हाँ वो तो सही है। देखिए जब ये बर्नर में गैस फ्लेम जब आएगा उससे कि कस्टमर तो मतलब रोशाई करेंगे। जब ये अंदर से स्टोर हो जाता है उसके बाद ही फायर अंदर से ही लग जाता है। हाँ अंदर से ही ब्लास्ट हो जाता है। ये जो बीच का जितना भी रहेगा उतना ही ब्लास्ट बस हो जाएगा। यही है। बस यही है मेन रीजन। चलो गैस आराम से टाइट करो। अंदर हो कैसा थोड़ा हिला के ऊपर साइड लाइन इसमें एक टायर लग लगाओ। इसमें एक टायर लग लगाओ और जो पाइप कनेक्टिंग पाइप का जो नॉट है उसको बराबर टाइट कर दिया। और टाइट करने के बाद ही लगेगा हमारा जो सिलिकॉन का पेस्ट है उसको हम लगाएंगे। या ये जो नॉट है इसके ऊपर लगाएंगे क्योंकि ये कभी भी लीक हो सकता है, फ्यूचर में कभी भी नहीं होगा। इसके लिए हम इसमें सिलिकॉन लगाएंगे 1 2 3 4 का, और इसमें भी थोड़ा थोड़ा लगा देंगे।
सिलिकॉन में क्या होता है कि जब भी वो सूख जाता है, वो रबर का जैसा है, वो सूख जाता है तो और कभी भी गैस लीकेज नहीं होगा। ये है सिलिकॉन, इसको हम इसके ऊपर लगाएंगे। स्पार्क जनरेटर जो है उसका नॉट टाइट करिए, लूज है, टाइट करिए। अच्छे से टाइट करो। हो गया टाइट। चारों को बराबर चेक करो और एक बार। वो तो बराबर टाइट हो गया। अभी हम शैम्पू लगा के फिर से चेक करेंगे वो लीक हो रहा है कि नहीं हो रहा है। वो लास्ट फाइनल चेकिंग करेंगे, उसके बाद ही सिलिकॉन लगाएंगे। अभी सिलेंडर को मैं ऑन कर दिया। हाँ, गैस लाइन ऑन करो। इसी में लीकेज आ रहा था। हाँ, वो तो आ रहा था। अभी देखिए सही। मैं जेट को भी बंद कर देता हूँ। नहीं आ रहा है अभी। नहीं आ रहा है। और दूसरा वाला भी चेक करो, बंद करो बस। इसका चेक करो। जेट को मैं बंद कर देता हूँ उंगली से। इसमें भी बराबर है, लीक नहीं है उसमें। और वो दोनों को भी चेक करो। ऑन करो। और एक बार भी। सही है। और लास्ट वाले भी। जेट को मैं बंद कर रहा हूँ। हाँ, ओके। गैस लीक नहीं हो रहा है, अभी बराबर फीड हो गया। इसको अभी हम शैम्पू का जो चारों तरफ से ये सिलिकॉन लगाएंगे तो कभी भी गैस लीक नहीं होगा। बस हो गया। छोड़ दो दूसरा वाला। इस तरीके से सभी को मैं लगा दो, चारों का।
ये अभी कंप्लीट हो गया। अभी हम ग्लास लगा के फिट करेंगे, उसके बाद बर्नर बेस फिटिंग करके चेक करेंगे फाइनल। धीरे से ये गैसकेट को अच्छे से फिटिंग करेंगे बस। डी ट्रे को अच्छे से फिटिंग करेंगे चारों के चारे। स्क्रू लगा के अभी टाइट करना है। हो गया अभी कंप्लीट, चारों को टाइट कर दिया। हाँ वो तो सही है। टाइट जब करना है तो चारों को हल्का हल्का टाइट मारने के बाद लास्ट में सभी को टाइट करना है, एक साथ नहीं करना है, नहीं तो ग्लास के ऊपर प्रेशर आएगा और ग्लास भी टूट जाएगा। मीडियम टाइट करना है, सभी को मीडियम टाइट करना है, लास्ट में बराबर टाइट करना। हाँ कंप्लीट टाइट मारना है। हाँ ऑन कर दिया। हाँ अभी गैस ऑन करो। बस रहने दो रहने दो। सभी का ब्लू फ्लेम आ रहा है ना। बढ़िया काम कर रहा है। हो गया। हमारे ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएंगे और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए। बाय। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।